तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों यह वीडियो आप 2024 में देख रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप 2024 में अपन मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। गाइज यदि आपका मोबाइल का स्पीकर फट गया है, एकदम स्लो आवाज़ आ रहा है, तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे आपके एंड्रॉयड फ़ोन के सेटिंग बताऊँगा जो कि आपके मोबाइल में वह सेटिंग है, उसको करने के बाद आपका मोबाइल का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और ये सेटिंग हर एक एंड्रॉयड फ़ोन में है, आपके पास कोई भी फ़ोन हो। तो चलिए आपको अपन आवाज़ बढ़ाना है, तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों उस सेटिंग को करने के लिए आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं। देन सबसे पहले आपको सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। लास्ट वाला सेटिंग सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उसे आप कर लेंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए आपको पहला सेटिंग करना और यह सब सेटिंग देखना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो है, यह आपके फ़ोन में बंद होगा। मैंने इसे ऑन किया हूँ क्योंकि मुझे अपने आवाज़ को तेज़ करना है। तो आपको इसको आवाज़ को बढ़ाना है तो इसे आपको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा और कंबाइन हो जाएगा। और यह जो चैनल वॉल्यूम है इसे आपको बीच में रखना। यह बीच में रहेगा तो आपका फ़ोन का जो आवाज़ रहता है दोनों ईयरफोन में सुनाई देगा। तो इसे आपको बीच में रखना, नहीं तो एक और हो जाएगा तो एक और आवाज़ सुनाई देगा, एक और नहीं, तो इसे आपको कर देना। देन अब आपको बैक आना। देन आना आपको फ़ोन में एडिशनल सेटिंग में, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन होता है, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। यदि आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो ऊपर आपको सर्च कर देना है। तो आप डेवलपर ऑप्शन सर्च कर दीजिएगा, बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको स्लाइड करके नीचे आना है। यहाँ पे नीचे आने के बाद इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में होता है, या इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम होगा चाहे डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, तो इनमें से कोई भी होगा तो इसे आपको ऑन कर देना। आपके फ़ोन में बंद होगा, मैंने इसे ऑन किया हूँ, तो इसे आपको ऑन कर देना। ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। आप देख खुद लिखा है इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, यानी यह आपकी आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है सेटिंग। तो इसे आपको ऑन कर देना है। तो अब आपको बैक आना है। देन अब आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। मोस्ट इम्पोर्टेंट, सभी के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन होता है, तो इसी में आपको आ जाना है। देन यहाँ पे मीडिया होगा, इसे आपको फुल कर देना है। इससे भी आवाज़ बहुत ज़्यादा लोगों का कम हो जाता है, इसी से आपको फुल रखना। रिंगटोन नोटिफिकेशन ऐलान, आपका रिंगटोन का भी आप फुल कर लीजिएगा, इससे भी स्लो हो जाता है। देन यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर रियल साउंड टेक्नोलॉजी दिया होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यह बहुत से एंड्रॉयड फ़ोन में जो न्यू वर्जन आ रहा है उसमें रह रहा है सेटिंग। यहाँ पर रियल HD साउंड आप ऑन कर देंगे तो यहाँ पर 4 ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइज आपको स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक आपको नॉर्मल रखना, तो स्मार्ट पर कर दीजिएगा। यदि आप मूवी देख रहे हैं उस पर क्लियर आवाज़ करना चाहते हो मूवी कर सकते हैं। गेम खेल रहे हैं तो गेम पर कर सकते हैं। म्यूजिक सुन रहे तो म्यूजिक पर कर सकते हैं। नहीं तो आप नॉर्मल स्मार्ट पर कर देंगे और रियल HD साउंड को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऑटोमेटिक आपका आवाज़ ठीक हो जाएगा। तो यही सब आपको सेटिंग करना है और अपने स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। तो दोस्तों यदि आप 2024 में अपन मोबाइल को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, चाहे उसके बैटरी बैकअप को बढ़ाना चाहते हैं, तो मैंने इस दोनों टॉपिक पर वीडियो बनाया है, आई कार्ड एड स्क्रीन पर दे दूँगा, जाके देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।